देखे देखो तो कुछ होते काची जाते कोणाच गाव कासो इश इश पता नहीं यार काची चीजों ई बाबा सुने कुछ सुने इश पता नहीं इश कुछ न कुछ है किसे न रे देखे तो काची जी जानवर है कि काची जो हो एकदम लेकिन ना पूरा डरावना दिखत है यार मतलब आवाज है ओकर आवाज आथे पूरा खा जाने में यार काची चीज जो वो साइड ला बता के देख तो यार कुछ है का दिखा बने दिखा पता नहीं यार लेकिन नहीं मैं मोर रुआ ठाठाड़ वो साथ में ही हम वही करत तो साथ में नहीं थोड़े आते यार वो हो नहीं आती अब का जान भी आत हुई तो खोलो है का जान भी काल तो एकदम अजीब तरह के लेकिन आवाज आते हैं लेडीज के है ना आज किसे होते जो पता नहीं ये लेकिन वही डर है यार जानवर के का लेकिन एकदम बहुत डर लगी से यार रुक यार रुक रोके सका से तो फिर हंसत भी हाँ तो डर है यार लेकिन होती नहीं चाहिए यार सोचे जानवर थोड़ी भेड़ दो वही तो कहते हैं यार जानवर के भी डर रहते ना भाई कैसे कर बुझो पता नहीं भाई तुम्हें भी सोचे ईद काची जी कुकुर मन बन वही तरफ देख तो है ना का चीज है पता नहीं काची जी तो कोनो का ओए बाबू काची जी का सही ता फिर थोड़ा हुई ता वो वहाँ पूरा वहाँ ठाड़ हो गई रही हाँ मैं तो कापत रही कर तो काल एकदम अजीब तरह खाई ने यार हो आवाज है लेडीज के पूरा काची जी कहाँ थे करत है पता नहीं यार का चीज है जो कोनस गा काची जी का जान में यार का चीज होना यार हो